बिहार में हराना है और इंडिया गठबंधन की ताकत को जिताना है। ये हम लोगों को ध्यान देना है, क्योंकि इंडिया गठबंधन की सरकार थी बिहार में, महागठबंधन की सरकार थी बिहार में, तो हम लोगों ने बहुत कुछ लड़ करके हासिल किया था, लड़ करके ही हासिल किया था। उस समय भी भाकपा वाले ने आंदोलन नहीं छोड़ा था, भाकपा वाले सड़क पर लड़ती थी। यही नीतीश कुमार कहते थे कि आप सत्ता में भी रहिएगा, सत्ता के साथ भी रहिएगा और आंदोलन भी कीजिएगा। हम लोगों ने कहा कि हाँ, अगर आप नहीं हमारी बात सुनिएगा तो हम सड़क के आंदोलन के माध्यम से आपको झुकाने का काम करेंगे। यही भाकपा माने है, यही हमारी ताकत है, यही हमारा संगठन है। और हम लोगों ने लड़ाई लड़ी। आप शिक्षकों का जो आज कहिए कि अस्थायीकरण हुआ, राज्यकर्मी का दर्जा मिला, तो उसी आंदोलन की देन थी। आशा कार्यकर्ता को मानदेय के रूप में 2500 रुपया जो तय हुआ, 1500 रुपया बढ़ा हुआ और पिछला बकाया देने की जो बात हुई वो इसी सरकार में, महागठबंधन की सरकार में हुआ था। हम लोगों ने कहा था तेजस्वी जी को, क्योंकि वह भी नहीं कर रहे थे, 32 दिन हड़ताल करना पड़ा था, तो हम लोगों ने कहा कि अगर आप नहीं कीजिएगा तो हम भाजपा से क्या उम्मीद रखते हैं। तब वो झुके थे और